मम्मी एक खीरा आप भी खा लो। मैं नहीं खाऊंगी, तू खा ले। खीरा नहीं है। अरे चिंकी बाकी का बचा हुआ ये तरबूज अपनी दादी को जाके दे दे। ठीक है मम्मी। अरे दादी सुनो, ये लो आपके लिए तरबूज लाई हूँ मैं, जल्दी से खा लो दादी। लेकिन दादी मैंने कितने दिन से चीजी नहीं खाई है, थोड़ा पैसे दो ना। ठीक है चिंकी बेटा, ये ले 20 रुपए। थैंक यू दादी, चलती हूँ मैं। अरे टकले दादाजी मुझे एक 10 वाली दूध की थैली और एक पाव रोटी दे दो। ला चिंकी बेटा पैसे दे। अरे ये क्या चिंकी, तेरा नोट तो फटा हुआ है, मैं नहीं दूंगा। दादाजी वो थोड़ा सा नोट सड़ गया है, फटा नहीं है। अरे बेटा चिंकी चलो ठीक है, मैं तुझे दे दूंगा, लेकिन इन लोगों को तेरी वीडियो पहले लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना।